नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर एक 250 वाट का एम्पलीफायर लेके आया हूँ जिसमें वॉइस का प्रॉब्लम है, नॉइज़ का प्रॉब्लम है। ठीक है दोस्तों, जिसमें ड्राइवर का फॉल्ट है। ओके दोस्तों, मैं आपको सेट को ऑन करके दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने सेट को ऑन किया, ऑन करने के बाद मैंने वॉल्यूम को देख सकते हैं, बास ट्रिबल मोड और ऑक्स को। जैसे कि मैंने ऑक्स 1 में जैक को लगाए हुए हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको इसका ऑडियो ग्रेड चेक करा देता हूँ। कस्टमर का कहना है कि ऑडियो आता है और जाता है। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, कोई भी गेन क्लिक नहीं हो रही है। हमारा सिलेक्टर स्विच माइक पे है। ओके दोस्तों, सो मैं इसे ऑक्स मोड में कर लेता हूँ। फिर भी हमारा, आप देख सकते हैं, मैं दिखा रहा हूँ जैसे कि कोई ऑडियो नहीं है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि ये ड्राइवर कार्ड का फॉल्ट होता है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको ड्राइवर कार्ड पे मेन इनपुट में चिमटी या के सहारे आपको चेक करा देता हूँ कि ऑडियो किस तरह से चेक की जाती है। जैसे कि मैंने चिमटी जी में सटाया, आप देख सकते हैं इसमें हमारा हल्की सी ऑडियो है। आपको मैं दिखा देता हूँ, जैसा कि आप सुन सकते हैं। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आप इस ड्राइवर कार्ड का फॉल्ट को कैसे सॉल्व करेंगे खुद आप देखिए। इससे पहले हम ऑक्स का सिलेक्टर स्विच को चेक कर लेंगे। ऐसा इसलिए भी होता है छोड़ पकड़ का ऑडियो फॉल्ट, क्योंकि सिलेक्टर स्विच ख़राब होने से भी आपका प्रॉब्लम आ सकता है। चलिए गाइस, पहले ड्राइवर कार्ड का वोल्टेज चेक कर रहे हैं। इससे पहले हम ट्रांजिस्टर पे, कलेक्टर पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं। जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ कोई वोल्टेज नहीं है। ओके दोस्तों, ड्राइवर कार्ड पे वोल्टेज नहीं है। चलिए मैं मीटर को ठीक कर लेता हूँ। ओके दोस्तों, आप ध्यान रहें कि हमारा बॉडी मीटर होता है जो कि ग्राउंड होता है। जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ आपको, एमसी मेन कंडेंसर पे आपको चेक करा देता हूँ वोल्टेज। जैसे कि मेरा मेन रेंज 20 में था, इसलिए शो नहीं किया। ओके दोस्तों, देख सकते हैं आप 29 वोल्ट है। ओके, इस प्रकार से हम ओवरलोड स्विच पे भी वोल्टेज चेक कर लेंगे। ऐसा इसलिए भी होता है कि ओवरलोड अगर वर्क नहीं करेंगे तो आपका ऑडियो प्रॉपर नहीं आएंगे। चलिएगा, हमारा ओवरलोड स्विच तो ठीक है। अब फिर मैं रेजिस्टेंस के एमीटर पे, ग्राउंड पे मैं बेस चेक करता हूँ, बेस वोल्टेज, जैसा कि नहीं बता रहा है। ओके दोस्तों, ठीक है दोस्तों, मैं इसी प्रकार से इसे दोबारा से चेक कर लेता हूँ। फिर भी चेक करने के बाद पता चल रहा है कि यहाँ वोल्टेज नहीं है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारा जो ड्राइवर कार्ड है उससे बेस स्पाइसिंग नहीं निकल रही है। ठीक है दोस्तों, चलिए 35 वोल्ट हमारा कलेक्टर पे शो कर रहा है और बेस पे कोई वोल्टेज नहीं है। ठीक है, जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ, बेस पे कोई वोल्टेज नहीं है। मीटर पे हमारा, कलेक्टर पे हमारा 33-36 वोल्ट है, चूँकि होनी चाहिए। ठीक है, लेकिन बेस पे हमारा कोई ड्राइव वोल्ट नहीं निकल रही है, चूँकि 0.50 या 45 निकलनी चाहिए। चलिए दोस्तों, इससे पहले हम देखेंगे कि इसके नीचे कुछ वायर कटी हुई हैं। ओके दोस्तों, चलिए उसे बाद में हम देख लेंगे। इससे पहले हम दूसरे साइड आपका वो एक बेस चेक करा देते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, दूसरे साइड भी बेस ड्राइव बोल्ट नहीं बन रही है। ओके, आप इसी प्रकार से दोनों तरह ड्राइव बोल्ट को चेक कर लें। मीटर को मीटर पे रखें और रेड वाले मीटर के प्रोड को बेस बेसिंग पे रखें। ठीक है दोस्तों, ये हमारा ड्राइवर कार्ड है। चलिए, इससे पहले मैं इसका वोल्टेज चेक करता हूँ। ये हमारा प्रीसेट है जो कि
100 ओम की होती है। ये हमारा 78 वोल्ट का रेगुलेटर है। और हमारा जेनर, ये डायोड है। ये हमारा इनपुट ट्रांजिस्टर है, ठीक है। ये हमारा प्री एम्प का ट्रांजिस्टर है, ओके, देख सकते हैं आप। चलिए दोस्तों, मैं अब वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। जैसा कि मैं मीटर ग्राउंड करने के बाद पता चल रहा है कि 36 वोल्ट तो हमारा ट्रांजिस्टर पे आ रहे हैं, लेकिन ड्राइव वोल्ट नहीं बन रही है। ओके दोस्तों, फिर से हम चेक करते हैं। इससे पहले हम 78 का वोल्टेज चेक करेंगे। ओके दोस्तों, जैसे कि 78 का वोल्टेज तो ओके है और 35 वोल्ट सप्लाई भी है, ठीक है। चलिए अब हम इसका ट्रांजिस्टर बेस वाइसिंग चेक करते हैं। जैसे कि वाइसिंग नहीं बता रहे हैं, दोनों ही ट्रांजिस्टर पे हमारा वाइसिंग नहीं है। कलेक्टर पे सिर्फ 35 वोल्ट है, ठीक है दोस्तों। बेस ड्राइव दोनों ट्रांजिस्टर पे से नहीं निकल रही है, इसलिए हमारा दोनों आउटपुट ट्रांजिस्टर पे बेस नहीं शो की है। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से हम अब इस कार्ड में क्या फॉल्ट है सो देखते हैं। इससे पहले आपको एक बार फिर से मैं ऑन करके दिखाता हूँ ये किस प्रकार से इसमें ऑडियो का नॉइज़ है। जैसे कि म्यूज़िक प्ले है मेरा। ओके दोस्तों, ये हमारा प्री एम्प है। आप लाइन यूनिट से इनपुट से भी चेक कर सकते हैं। और ये हमारा आउटपुट है, ये हमारा ऑक्स 1 और ऑक्स 2 है। ओके दोस्तों, जैसा कि आपको मैं सुना रहा हूँ, आप देख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं ऑडियो चेक करा दूँगा, देख सकते हैं आप। माइक मोड में और मैं हमारा सिलेक्टर स्विच है, हम इसे इसी मोड में चेक करेंगे क्योंकि ऑडियो इसी प्रकार से चेक की जाती है, ठीक है दोस्तों। मैं दूसरे वाले में भी चेक कर लेता हूँ। ऐसा इसलिए करना पड़ता है क्योंकि ऑक्स मोड में कई बार ऑडियो नहीं आते हैं, इस वजह से माइक मोड में ऑन करनी चाहिए। जैसा कि आपने सुना किस तरह से फटी फटी आवाज़ आ रही थी। ओके दोस्तों, फिर से हम दोबारा देख लेते हैं। चलिए, इसी प्रकार से हम आपको इसका माइक एंड ऑक्स इनपुट कार्ड को चेक कर लेते हैं। क्या क्या हमारा सेलेक्टर स्विच खराब है क्या या ओपन है। ओके, ठीक है दोस्तों, इसे हम बाद में ठीक कर लेंगे। इससे पहले मैं ड्राइव वोल्ट को चेक करता हूँ दोबारा से। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, आप देख सकते हैं। इस जगह हमारा 049 या 050 आनी चाहिए थे बेस ड्राइव 200 नहीं है। ओके दोस्तों, जैसा कि इसमें देख रहे हैं आप। चलिए दोस्तों, ऐसा इसलिए भी हो सकता है हमारा प्रीसेट ओपन होने पे भी आपका बेस ड्राइव नहीं शो करेंगे। ओके, चलिए हम इससे पहले दोबारा से चेक कर लेते हैं इसे। ओके दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि प्रीसेट ओपन होने से भी हो सकता है। चलिए मैं प्रीसेट को शॉर्ट करके आपको देखता हूँ कि वाकई क्या ड्राइव वोल्ट आई कि नहीं। जैसे कि मैं इसे प्रीसेट को दाहिना बाएं घुमाने के बाद भी ये नहीं वर्क कर रहे हैं, हो सकता है हमारा ये ख़राब हो। चलिए हम इसे शॉर्ट करके देखेंगे। ओके दोस्तों, थोड़ी सी दिक्कत हो रही है मुझे। ओके दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं, प्रीसेट के साइड पर 19 वोल्ट है, दूसरी साइड पे नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये हमारा प्रीसेट ओपन हो चुका है। ये हमारा 1 वाट में 1K का रेजिस्टेंस है। इसके दूसरी साइड आपका ड्राइवर ट्रांसफार्मर है, ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार से आप इनसे चेक कर लें। मैं अब आपको दिखाता हूँ कि प्रीसेट शॉर्ट करने के बाद हमारा ड्राइव वोल्ट आता है या नहीं। ओके दोस्तों, जैसा कि मैंने मीटर को ग्राउंड किए हुए हैं नेगेटिव को, और बेस को ड्राइव पे मैंने
पॉजिटिव प्रोड को रख लिए हैं। थोड़ी सी दिक्कत हो रही है मुझे। ओके दोस्तों, मैं इस प्रकार से प्रीसेट को जी में शॉर्ट किया, देख सकते हैं आप। आपको मैं दिखा देता हूँ। जैसे ही मैंने शॉर्ट किया हमारा ड्राइव वोल्ट ओके हो जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से हम इस प्रीसेट को चेंज कर लेंगे। और आप इसे शॉर्ट करने के बाद दोनों तरफ ड्राइव वोल्ट चेक कर लें आप। ठीक है, जैसा कि मैं शॉर्ट करने थे जो ही शॉर्ट करता हूँ ड्राइव वोल्ट मेरा 52-53 वोल्ट बता रहे हैं, 049 जो कि 052 वोल्ट या 53 वोल्ट शो कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसी प्रकार से हम इसे अब प्रीसेट को हम चेंज कर लेंगे। चलिए, इससे पहले 78-24 को भी देख लें। सॉरी, 78-24 नहीं, 78-18 ट्रांजिस्टर लगी हुई होती है। उससे हमारा एक साइड इनपुट में 33 वोल्ट है और उसके दूसरे साइड में 18 वोल्ट होनी चाहिए जो इस प्रीसेट पे आती है। जैसा कि 17.9 आ रहे हैं। ठीक है हमारा। ओके दोस्तों, मैं इसी प्रकार से अब आपको इस प्रीसेट को चेंज करके आपको दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने बताया था कि प्रीसेट चेंज कर लेंगे। ये हमारा प्रीसेट है, देख सकते हैं आप। प्रीसेट निकालते वक्त ध्यान रखें, कहीं दिक्कत होती है थोड़ी। ओके दोस्तों, ये हमारा प्रीसेट है। हम इसके जगह पे ये प्रीसेट लगाएंगे जो कि 100 ओम की है। ये एल्कॉन की प्रीसेट होती है। ओके दोस्तों, मैं इस प्रीसेट को आपको ठीक से दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। इसी प्रकार से आप इस प्रीसेट को इसके अंदर आप ड्राइवर कार्ड के अंदर इंस्टॉल कर लें, इसे आप सोल्डिंग कर लें। मैं इसे आपको लगा के दिखाता हूँ किस प्रकार से। ठीक है दोस्तों, प्रीसेट लगाने में दिक्कत इसलिए हो रही है क्योंकि पीछे हमारा सोल्डिंग लगी हुई है। ओके दोस्तों, उसे हटाने के बाद हम इसे लगा लेंगे। आप इसी तरह से हमारे चैनल पे बने रहें। मेरा नाम है आलोक पासवान। न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। आप हमारे चैनल पे बने रहने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट एंड शेयर कीजिए। मैं आपको इसी प्रकार से नए नए फॉल्ट फाइंडिंग आपको बताता रहूँगा। जैसे कि मैंने बताया कि सोल्डिंग कर लूँगा, इस प्रकार से हमने इसे सोल्डिंग कर लिए हैं। ठीक है दोस्तों, अब मैं फिर से आपको ड्राइव वोल्ट चेक करा कर दिखाऊँगा। इससे पहले मीटर को सही से रख लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि प्रीसेट चेंज करने के बाद हम वोल्टेज चेक करेंगे, चूँकि मैं आपको चेक करा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया प्रीसेट चेंज करने के बाद मेरा ड्राइव वोल्ट 45 वोल्ट जैसा कि शो किया है। चलिए मैं दूसरे साइड दिखा देता हूँ। 45 48 है, 44 48 के आसपास होनी चाहिए, चूँकि राइट आपका 0.50 होनी चाहिए। चलिए इसे हम प्रीसेट से एडजस्ट कर लेंगे, चूँकि हमारा ड्राइव वोल्ट तो आ चुका है। ओके दोस्तों, आप पिछले देख सकते थे कि नहीं, इस जगह पे हमारा वोल्टेज नहीं आ रहा था, चूँकि अब हमारे वोल्टेज शो कर रहे हैं ड्राइव वोल्ट। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार हमारे चैनल पे बने रहने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है आलोक पासवान। चलिए दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि प्रीसेट पे आप चेक कर लें। जैसा कि मैंने दिखाया आपको प्रीसेट पे 15 वोल्ट। ओके, मैं इस ड्राइवर कार्ड को सही करने के बाद आपको वोल्टेज ठीक से चेक करा देता हूँ। जैसा कि आपको दिखा रहा हूँ मैं, देख सकते हैं आप देख सकते हैं इस ट्रांजिस्टर पे हमारा वोल्टेज आ चुका है ड्राइव वोल्ट। ट्रांजिस्टर के एमीटर पे हमारा 0.50 या 49 होनी चाहिए या 44 होनी चाहिए और कलेक्टर पे 33 वोल्ट है, चूँकि 24 वोल्ट का सेट है हमारा। ओके दोस्तों, इस प्रकार से हम कंडेंसर पे भी चेक कर लेते हैं, 37 वोल्ट है।
देख सकते हैं आप, हमारा ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर इनपुट ट्रांजिस्टर ठीक है। चलिए मैं फिर से आपको वोल्टेज चेक करा देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये हमारा इस जगह ये 1K का रेजिस्टेंस है हाफ वाट में। इस जगह हमारे वोल्टेज आनी चाहिए। वन साइड 1 वोल्ट और दूसरी साइड आपका 18 वोल्ट 17-18 वोल्ट होनी चाहिए, जैसे कि ठीक है हमारा। ओके दोस्तों, मैं ट्रांजिस्टर पे चेक करा रहा हूँ। आप देख सकते हैं इस प्रकार से चेक करनी है। ओके दोस्तों, ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से आप इसे चेक कर लें फिर से। जैसे कि ये चेक करने के बाद भी हमारा ऑडियो नहीं आया, ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा ये सिलेक्टर स्विच इसका प्रॉब्लम कर रहा है। ओके दोस्तों, चलिए हम ये माइक इनपुट सिलेक्टर स्विच को हम चेक करेंगे। इससे पहले ट्रांजिस्टर चेक करेंगे, क्योंकि ट्रांजिस्टर ठीक है। ओके दोस्तों, इसे हम सिलेक्टर स्विच को कंटिन्यूटी रेंज में चेक कर लेते हैं। जैसा कि सुन सकते हैं आप, मैं दिखा रहा हूँ आपको इस प्रकार से आप स्विच को चेक कर ले दोनों साइड। जैसे कि ऑक्स सिलेक्टर स्विच हमारा ऑक्स साइड में 1 साइड शो कर रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये ओपन है। चलिए दोस्तों, हम दोनों सिलेक्टर स्विच को वायर के साथ ऐसे जैसे कि आप देख सकते हैं ओपन शो कर रहे हैं, प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं ये। चलिए, जैसे कि मैंने बताया, जैसे कि सिलेक्टर स्विच को हम इसी प्रकार से शॉर्ट कर लेंगे। आपको मैं दिखा रहा हूँ, इस प्रकार से सोल्डिंग करके दोनों पॉइंट को ऑक्स मोड में करके उसे शॉर्ट कर देना है, ताकि आपको ऑडियो छोर पकड़ करने का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आपको सोल्डिंग कर लेना है, जैसे कि मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। आप देखते रहिए। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आप दोनों साइड सोल्डिंग कर लें, दोनों ऑक्स सिलेक्टर स्विच को, ऑक्स 1 ऑक्स 2 को। इस प्रकार से सोल्डिंग करने के बाद आप इसे फिर से आप कंटिन्यूटी चेक कर लें बीप रेंज में, जैसा कि आप देख रहे हैं। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से जब हमने सिलेक्टर स्विच को ऑन किया तो हमारा ड्राइवर कार में ऑडियो का प्रॉब्लम था, जो एक रेजिस्टेंस ओपन थी। सो मैं आपको दिखाया हूँ सोल्डिंग करके जो कैसे किस तरह से ख़राब था। ओके दोस्तों, मैं ऑडियो ग्रेन चेक करा देता हूँ, जैसे कि आप सुन सकते हैं ऑक्स 1 ऑक्स 2 में। ओके, इसी प्रकार से हमारे चैनल पे बने रहें। जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूँ ऑक्स 1 2 में आपको ऑडियो गेन चेक करा देता हूँ, जैसे कि आप सुन सकते हैं। ओके दोस्तों, अब मैं इसे म्यूज़िक प्ले करके देखूँगा। देख सकते हैं आप। इसी प्रकार से आप हमारे चैनल पे बने रहें। मेरा नाम है आलोक पासवान। न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। ओके दोस्तों, मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ कि ड्राइवर कार्ड में कौन सा रेजिस्टेंस मैंने चेंज किया, जिसकी वजह से नॉइज़ आपका फटी आवाज़ आ रही थी। देख सकते हैं आप 390 के रेजिस्टेंस है, जो कि हरी वाली आपको मैं दिखा रहा हूँ चिमटी के सहायता से। इसके ओपन से होने से आपका ऑडियो फटी सी आवाज़ आएगी। ओके दोस्तों, अब इसी प्रकार से आप इसे माइक सिलेक्टर स्विच के किट को भी लगा लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से आप हमारे चैनल पर बने रहें। चलिए आपको मैं ऑडियो प्ले करके दिखा देता हूँ, म्यूज़िक प्ले करके आप सुन सकते हैं। आपको मैं प्ले करके दिखाता हूँ, जैसे कि आप सुन सकते हैं। हमारा लेवल इंडिकेटर वर्क कर रहे हैं। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से हमारे चैनल पे बने रहें।
आप सुन सकते हैं म्यूज़िक। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों, मैं ऑक्स 1 में को भी आपको चेक करा के दिखा देता हूँ। देख सकते हैं, आप सुन सकते हैं। तो दोस्तों, इसी प्रकार से हमारे चैनल पे बने रहें। ठीक है, मेरा नाम है आलोक पासवान। मेरा जय हिंद, जय भारत।